देखो बच्चों कितनी सारी गाड़ियाँ। यहाँ देखो ये क्या है। ये एक ट्रेन है और ट्रेन का एक ही डिब्बा है, एक इंजन है। एक डिब्बा न जाने कहाँ खो आया। ये देखो बच्चों एक टेम्पो है पर इसमें तो कोई सवारी बैठी हुई नहीं दिखाई पड़ रही है। और ये क्या है, ये एक डम्फर है, उसमें कुछ खाए भी नहीं, खाली है। और ये क्या है, ये ट्रेन है बच्चों। देखो बच्चों, वाह भाई वाह, ये बहुत बड़ा ट्रैक्टर है जो कि इतनी बड़ी कार लेके जा रहा है। चलो भाई ड्राइवर, तुम अपने ट्रैक्टर को स्टार्ट करो और यहाँ से निकलो। चलो भाई चलो। देखो बच्चों, ये देखो एक ट्रक है, उसमें ये खरगोश बैठा हुआ है। ये भी लगता है बोलता है। हाँ बच्चों, ये देखो बोल रहा है। चलो भाई ड्राइवर, तुम भी अपने ट्रक को हटाओ यहाँ से, बहुत भीड़ लगा रखी तुमने। चलो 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 चलो। बस देखो बच्चों, अभी हमारे पास बहुत सारे खिलौने हैं और इनको हम हटाएंगे एक एक करके। चलो भाई ट्रेन ड्राइवर, अपनी ट्रेन को अगले ले जाओ। चलो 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 चलो। और डम्फर भैया, तुम अपने ड्राइवर से कहो यहाँ से हटाओ। चलो भैया चलो। चलो, अब तुम लोग यहाँ कैसे बैठे पड़े हो। देखो बच्चों कितने सारे खिलौने हैं। अरे ये क्या, ये किसका टायर लग रहा है। हमें लगता है ये टायर तो इस कार का है। चलो देखते हैं। अरे हाँ भाई बच्चों, देखो इसका टायर, इस वाला टायर गायब हो गया है और वो टायर यहाँ पड़ा है, ये है। इसे हम यहाँ पर सेट कर देते हैं। अरे ये क्या, ये तो बच्चों टूटा हुआ है, ये तो ठीक नहीं हो रहा है। चलो हम एक बाइक मैकेनिक को लेके आएंगे तभी हम संभलवाएंगे। चलो चलो चलो। बस चलो भाई चलो, कार वाले तुम भी चलो। चलो चलो। अरे ये क्या बच्चों, लगता है इस कार का तो टायर निकल गया। ओ माय गॉड, अब क्या होगा। चलो इसे हम साइड में कर देते हैं, इसकी रिपेयरिंग होगी। चलो तुम बैक हो जाओ। चलो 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 चलो। बस ये चलो पहिया चलो इसमें चलो लगा देंगे। ड्राइवर, तुम भी बढ़ाओ अगली गाड़ी, तुम बहुत देर से खड़े पड़े हो। चलो बस। देखो बच्चों, ये एक एक करके गाड़ी वहाँ से यहाँ पर पार्क हो चुकी हैं। अब बाकी गाड़ियों को देखते हैं कि वो ने कितना टाइम लगता है आने में। चलते हैं उनके पास। हेलो ड्राइवर, अपनी गाड़ी को स्टार्ट करो और चलो तुम भी। ओ माय गॉड, तुम्हारी पेशेंट तो गिर गई, ये गुड़िया गिर गई भाई। चलो हम इसको रख देते हैं यहाँ पे, ऐसे करके। चलो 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 ड्राइवर चलो। बस बस बस, पहुंच गए पहुंच गए। चलो ड्राइवर, चलो तुम भी चलो। चलो आराम से आराम से। छुप, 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 छुप। बस बस, यहीं रोक लो यहीं रोक लो। चलो ड्राइवर, तुम चलो अपनी ट्रेन को बढ़ाओ। चलो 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 चलो। बस बस, यहीं रोक लो, बहुत देर हो गई। चलो भाई ड्राइवर, अब तुम भी चलो। चलो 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 चलो, आराम से आराम से। चलो
देख सकते हैं बच्चों, सबसे आगे कौन सी गाड़ी निकली है। वाह ही वाह, देखो बच्चों, ये है ट्रक बड़ा वाला, इस पे बैठा है वो खरगोश। ये सबसे आगे जा चुकी है। अब ये ही एक विजेता बन चुकी है। वाह भाई वाह, ये तो हार गए।